हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। और टॉपिक तो आपने देख ही लिया होगा। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैंने न्यूट्राबेस है जो एक जेन्युइन वेबसाइट है, एक प्रोडक्ट परचेज करा है और ये वे प्रोटीन है। और बिल आपको दिखा रहा हूँ, बॉक्स भी बिल्कुल ओके है। बिल आपको जूम करके दिखाता हूँ, देखिए। बाकी बॉक्स अभी मैंने ओपन नहीं करा है, देखते हैं प्रोडक्ट जेन्युइन है या नहीं है। उससे पहले मैं आपको स्पेसिफिकेशंस पढ़ाना चाहूँगा। रीड बिफोर ओपनिंग, ये सेकंड वाला आप पढ़ें। फॉर ऑल क्लेम्स रिलेटेड टू रिसीविंग अ डैमेज प्रोडक्ट, it's mandatory to share a video evidence of unboxing with the issue. Damaging claims without a video proof will not be entertained. इसका मतलब ये है कि अगर कोई भी प्रोडक्ट में कोई भी डैमेज होता है, कुछ होता है, तो अगर आपने वीडियो नहीं बनाई है तो आपको क्लेम नहीं मिलेगा। इसलिए अभी तक मैंने प्रोडक्ट भी ओपन नहीं करा है। आप लोगों के सामने प्रोडक्ट ओपन करके देखते हैं। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, तो देखते हैं प्रोडक्ट जेन्युइन है या नहीं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने बॉक्स ओपन कर दिया है और ये जो है अच्छी पैकिंग में है, बबलिंग वाली। और ये आई थिंक मेरा बिल है, देखते हैं। हाँ, ये बिल है। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, इस पे बार कोड गिवन है, आप देख सकते हैं बार कोड। इस पे आप साइट पे जाकर देख सकते हैं कि ये प्रोडक्ट कंपनी का जेन्युइन है या नहीं, बिल्कुल बार कोड को स्कैन करके। और ये मेरा बिल है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इस पे इम्पोर्टर का भी होता है नाम वगैरह। चलिए देखते हैं। ये मैंने 1 LBS में मंगाया है, देखने के लिए भी। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये लिखा है 24 ग्राम प्रोटीन, ग्लूकामाइन, गोल्ड स्टैंडर्ड 100% वे प्रोटीन। ये पीछे सब्सक्रिप्शन और ये प्रोडक्ट के पीछे न्यूट्रिशन फैक्ट्स दिए हुए हैं। टोटल फैट 1 ग्राम, सैचुरेटेड फैट 0.5 ग्राम। आप कैमरा देख सकते हैं, कैमरे में। बाकी प्रोडक्ट जेन्युइन है। और मैं आपको एक चीज़ और दिखाऊंगा प्रोडक्ट जेन्युइन की, एक प्रूफ देखने के लिए डायरेक्शंस है प्रोडक्ट की। बिना देर करते हुए इस प्रोडक्ट को चलिए खोलते हैं। आपने डायरेक्शंस वगैरह देख लिए। ये देख सकते हैं आप, प्रोडक्ट ओपन निकला है। प्रोडक्ट कुछ ऐसा दिखेगा आपको। इसका स्कूप भी है अंदर, देख रहा हूँ मैं। स्कूप इसका निकालता हूँ। ये आ गया इसका स्कूप निकल के। जब आप शॉप करेंगे तो आपका इसका स्कूप कुछ ऐसा दिखेगा। और इस सबसे पता चलता है कि ये प्रोडक्ट ओरिजिनल है। वेबसाइट बिल्कुल जेन्युइन है। मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रखा है मैंने, आप देख सकते हैं। तो ये वेबसाइट भी बिल्कुल जेन्युइन है। आप वेबसाइट पे जाके ये ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। ओके गाइस, आज के लिए इतना ही। और
थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। थैंक यू।